तो भाई जियोन बाइक के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप स्वस्थ है, मस्त है। कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिस वीडियो में मैंने ये बताया था कि आप अपने इंजन को कैसे कूल रख सकते हो। बेसिकली उस वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया था कि ह्यूमिड कंडीशंस में जब इंजन गर्म हो जाता है तो उसे कैसे कूल रखे, इंजन को हेल्दी रखे। उस वीडियो के नीचे हमारे एक लविंग सब्सक्राइबर, उनका कॉमेंट आया हुआ था कि बॉस आपने कुछ पॉइंट्स है वो मिस कर दिए थे और उन्होंने वो पॉइंट्स भी मेंशन करे हैं। और मैंने उस पर रिप्लाई किया था कि जी बिल्कुल, इस पॉइंट्स पे मैं फ्यूचर में एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। स्क्रीन पे आप वो पॉइंट्स देख सकते हो और आज इन्हीं पॉइंट्स पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक अभी के अभी कर दें। आइए आरंभ करते हैं। और गाइस, जो सबसे पहला वाला पॉइंट है वो है कैसे अपने सेंट्रीफ्यूगल फिल्टर जो क्लच में होता है उसे क्लीन किया जाए। हम अक्सर क्या करते हैं कि जब भी सर्विस करते हैं क्लच प्लेट पे ध्यान देते हैं, लेकिन इस वाले जो फ़िल्टर पे ध्यान नहीं देते। बेसिकली ये होता क्या है और कहाँ होता है। इस क्लच प्लेट के आप जब भी यूनिट खोलते हो इंजन का, उसके बगल में होता है दो तरीके के एक्चुअली सेंट्रीफ्यूगल फिल्टर्स होते हैं। एक पेपर वाला होता है और एक जो है मेटल वाला होता है। पेपर वाला जो है रीयूज़ आप नहीं कर सकते, उसे जो है नया ही लगाना पड़ता है अगर वो ख़राब हो गया है। और एक जो आता है मेटल वाला, उसे आप बिल्कुल रीयूज़ कर सकते हो, उसका वापस से उसे साफ़ करके। बेसिकली होता क्या है कि इसमें एक छोटी सी होल होती है, एक ओपनिंग होती है जहाँ से आपका जो इंजन ऑयल है वो जाता है और बाहर रह जाता है। वो फ़िल्टर कर देता है जो बाकी जो जितने भी डस्ट है। और इन डस्ट में बेसिकली होता है जो मेटल का डस्ट होता है, जब घर्षण से जो डस्ट क्रिएट होता है उसकी एक मोटी परत बना देता है। वो इंजन के अंदर जाता नहीं, मतलब इस फिल्टर के अंदर से इंजन ऑयल जो है वो डायरेक्टली अंदर इंजन में एंटर करता है और बाहर जो है बेसिकली उसके जो ओपनिंग है वहाँ पे ये परत जम जाता है, परत को रोक देता है। ये जो परत है इसको बढ़ते बढ़ते जो है एक थिक लेयर बन जाता है और यही ख़राब होता है आपके इंजन में। बेसिकली क्या है कि धीरे धीरे ये ओपनिंग जब ख़राब हो जाती है तो डस्ट पार्टिकल्स के अंदर इंजन में एंटर करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आप इसे क्लियर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगला वाला जब भी आपका सर्विस होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसको ज़्यादा बेटर जानने के लिए मैंने नीचे एक वीडियो लगा दिया है, उसका लिंक है, उस चैनल पे आप ज़रूर जाएं और उसका वीडियो देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और उस बंदे ने बजाज पल्सर पे जो है इसे क्लीन करके बताया हुआ है। और ऐसे जो दूसरा पॉइंट है वो है चेक ऑयल पंप, यानी कि आपके मोटरसाइकिल का ऑयल पंप चेक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऑयल पंप बेसिकली क्या करता है, इंजन ऑयल को वो भेजता है हेड पे यानी कि टॉप पे। अगर ऑयल पंप ख़राब है, फंक्शन नहीं कर रहा है, तो बेसिकली अंदर जितने भी कंपोनेंट्स है वहाँ तक इंजन ऑयल नहीं पहुँचने वाला है। बेसिकली इंजन ऑयल का काम क्या करता है, अंदर जितने भी कंपोनेंट्स है उसे वो ल्यूब्रिकेट करता है और उसके बाद ही जो है इंजन की फंक्शनिंग जो है स्मूथ हो जाती है। ये ना होने पे ऑफ कोर्स जो आपका इंजन है वो बहुत ही हार्ड चलने वाला है और नॉइज़ आने वाला है। सर्विस करते टाइम पे ऑयल पंप एक बार से ज़रूर चेक करें, इसे बिल्कुल भी मत भूलिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट ये चीज़ होने जा सकता है आपके मोटरसाइकिल के लिए। उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों ये वीडियो इंटरेस्टिंग हो रहा है, एक लाइक ज़रूर कर दे। और आई बटन पे मैंने ऑलरेडी उस वीडियो का लिंक दे दिया है जो इसके पहले मैंने बताया था, वो भी इस वीडियो के बाद आप देख सकते हो। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे जो है इफ़ बाइक इज़ इन लीन मिक्सचर। बेसिकली लीन मिक्सचर की एक अच्छी और एक बुरी बात ये होती है, खास करके जब आप एक कार्बोरेटर फिटेड गाड़ी चला रहे हो उसके लिए। जैसे मैं एक कार्बोरेटर फिटेड गाड़ी चला रहा हूँ, तो लीन मिक्सचर में क्या होता है कि आपके गाड़ी में ठीक ठाक माइलेज दे देता है, इकोनॉमी मोड अच्छी चल जाती है। लेकिन दिक्कत ये हो जाती है कि जब बारी आती है मोटरसाइकिल के परफॉर्मेंस की, यानी कि जब पावर थ्रो करना होता है मोटरसाइकिल को, लीन मिक्सचर होने के कारण एक थोड़ा सा आपको कहते हैं ना कि एक लेटेंसी देखने को मिलती है, एक जर्क देखने को मिलता है। कभी कभी बहुत बार मिसिंग भी इश्यूज़ आते हैं। बहुत बार ऐसा होता है नेग्लिजेंस की वजह से ये सारी चीज़ें हम चेक नहीं करते। इसको अवॉइड करने के लिए एक सबसे बेस्ट तरीका ये है कि अगर आप कार्बोरेटर फिटेड मोटरसाइकिल चला रहे हो तो कार्बोरेटर को ज़रूर से ट्यून कीजिए और इसे ट्यून एक एक्सपीरियंस मैकेनिक से ही करवाएं। ये लोगों को एक्सपीरियंस होता है, कार्बोरेटर को इस तरीके से वो ट्यून करेंगे कि आपका गाड़ी जो है लीन मिक्सचर में बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और गाइस, सो फोर्थ पॉइंट जो है चेकिंग द ब्रेक्स और जो व्हील्स है क्या वो फ्रीली रोटेट कर रहे हैं या नहीं कर रहे। बेसिकली होता क्या है, चाहे आप ड्रम
सिस्टम वाला मोटरसाइकिल यूज़ कर रहे हो या डिस्क सिस्टम वाले ब्रेक्स वाले मोटरसाइकिल आप यूज़ कर रहे हो, होता क्या है कि अगर आपके जो ब्रेक्स है वो सही तरीके से फंक्शन नहीं कर रहे हैं, जो पैड्स है उसके जलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। डिस्क बार बार खिंचते रहता है तो डिस्क भी गर्म हो जाता है, कभी कभी व्हील ही आपका जाम हो जाता है। तो ऐसे बहुत सारे केसेस है, मतलब रॉयल एनफील्ड फ्रेटर्निटी में ये बहुत लोगों के साथ हुआ है, अन्य भी मोटरसाइकिल ब्रांड्स के साथ हुआ होगा। मेरा एक्सपीरियंस नहीं है, रॉयल एनफील्ड के साथ है तो मैं उसका बता सकता हूँ। मोटरसाइकिल के जो ब्रेक्स है उसे ठीक तरीके से हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं सर्विस के दौरान में। उससे क्या है कि व्हील जो है वो बहुत ही स्लो रन करता है, लेकिन इससे होता क्या है कि ये इजीली पता नहीं चलता है हमको, ठीक है। तो ये जो मैकेनिक्स है, एक्सपर्ट्स है, उनको ही पता चलता है कि अगर आपका ब्रेक की वजह से व्हील का जो रोटेशन है वो स्लो हो गया है। तो ये स्लो हो जाने के कारण जो पावर डिलीवरी गाड़ी को मिलनी चाहिए वो नहीं मिलता है। उसके वजह से क्या है कि माइलेज भी ड्रॉप होता है और इंजन को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ब्रेक्स और क्या आपके व्हील्स है फ्रीली रोटेट कर रहे, उसे चेक कीजिए। एक और पॉइंट मैं ऐड करूँगा, अगर व्हील्स वगैरह आपके आउट है या फिर आपका जो रीम है या फिर आप अलॉय व्हील्स या मैग व्हील्स वगैरह यूज़ करते हो तो ये आउट है या नहीं है, इसे भी ज़रूर चेक करें। बहुत बार पॉटहोल्स वगैरह के कारण भी ये आउट होने के चांसेस या फिर बेंड होने के चांसेस इसके होते हैं। रेगुलर कम्यूट कर रहे हो या लॉन्ग राइड्स पे जा रहे हो, और जो ब्रेक्स है इसको चेक करें, और क्या आपके जो व्हील्स है वो फ्रीली रोटेट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, इस पर भी आपको ज़रूर ध्यान देना है। और एक इससे जो पांचवा पॉइंट है वो इतना ज़्यादा कॉमन है, और इस चीज़ को सबकॉन्शियसली बहुत सारे राइडर्स जो रेगुलर कम्यूट कर रहे हैं या फिर जो संडे राइड्स पे जा रहे हैं या फिर जो ओकेशनल राइडर्स है, इस मिस्टेक को बहुत कर देते हैं। और ये सबकॉन्शियसली होता है, ऐसा नहीं है कि वो जानबूझ के करते हैं। बहुत सारे लोग जो स्कूटर पे से मोटरसाइकिल पे आ रहे हैं या फिर जो इनको साइकिल रेगुलर चलाने की आदत है, मैं अज्यूम कर रहा हूँ इसी कारण से वो करते हैं। वो प्रॉब्लम क्या है कि क्लच केबल जो है वो क्या उसका फ्री प्ले है या नहीं है, या फिर मोटरसाइकिल राइड करते वक्त आप अपना जो क्लच का जो लीवर है कहीं दबा कर तो नहीं चल रहे हो। बहुत लोगों को आदत होता है क्लच लीवर पे हाथ रख करके बाइक चलाना, लेकिन बहुत लोगों को ऐसा भी आदत होता है वो हल्का सा सबकॉन्शियसली जो है वो क्लच लीवर को दबा करके रखते हैं। ज़ोर से आप दबाओगे क्लच लीवर को तो बड़ा ऑब्वियस है कि आपका जो गाड़ी है आगे बढ़ेगा ही नहीं, आप कितना भी एक्सी दे दो, ठीक है, वो इंजन नॉइस करने लग जाएगा जितना आप एक्सी दोगे क्लच के लीवर को दबाओगे। लेकिन आप हल्का सा दबा करके अगर चला रहे हो तो इतना ज़्यादा पता नहीं चलता है, लेकिन इंजन के अंदर हो क्या रहा है कि आपका जो क्लच जो प्लेट्स है वो घिस रहा है। उसके वजह से क्या है कि क्लच प्लेट जलने के चांसेस जो है बहुत बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही कॉमन मिस्टेक है। तो इसमें क्या करना है, क्लच केबल का जो फ्री प्ले है उसको देखना है कि क्लच लीवर जो है आपका वो थोड़ा सा मूव होना, आप उसे दबाओ या ना दबाओ, आप जब क्लच लीवर को पकड़े हो तो वो थोड़ा सा मूव होना चाहिए। उससे क्या हो रहा है कि सबकॉन्शियसली अगर आप उसको दबा भी देते हो तो क्लच केबल के द्वारा क्लच प्लेट्स एंगेज नहीं हो पाते, मतलब क्लच प्लेट आपकी यूज़ नहीं होगी, ठीक है। तो थोड़ा सा जो फ्री प्ले है उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। एक और चीज़ ऐड करूँगा इसमें कि हमेशा ध्यान रखिए कि सर्विस के दौरान अपने मैकेनिक को जो एक्सपर्ट्स है उनको ये पूछना बिल्कुल भी मत भूलिए कि भाई क्लच केबल चेंज करना ज़रूरी है या नहीं। अगर वो कहते हैं कि भाई इसे चेंज कर दो तो बिना किसी क्वेश्चन के क्लच केबल्स आप पहले ही चेंज कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाएगा अगर क्लच केबल्स आपके वाइल राइडिंग वो टूट जाते हैं। तो इस पॉइंट को ज़रूर ध्यान रखिए कि क्लच केबल जो है आपका फ्री प्ले होना चाहिए, उसमें जो लीवर है आपका फ्री प्ले होना चाहिए, वो ज़्यादा एंगेज नहीं रहना चाहिए। और हमेशा जो है राइड करते वक्त आपका हाथ हो सके उतना हैंडल को पकड़िए आप, और जो है गियर चेंज करते वक्त ही आप उसे लीवर को एंगेज कीजिए। मैंने जो शुरुआत में पॉइंट कहा था कि बहुत सारे लोग जो स्कूटर से स्विच करते हैं मोटरसाइकिल में, उनको आदत होती है क्योंकि लेफ़्ट हैंड साइड में जो है बैक साइड का ब्रेक होता है, तो इसके लिए उनका जो है वो सबकॉन्शियसली ब्रेन जो है वो हार्ड वायर्ड हो जाती है कि भाई लेफ़्ट साइड का जो ब्रेक है वो पीछे के लिए है, ठीक है। तो इसके लिए जब वो बाइक पे स्विच होते हैं तभी भी उनका आदत जाता है, और कुछ महीने उसको चलाने के बाद वो आदत धीरे धीरे छूटती है। तो इस चीज़ को, क्लच केबल वाली चीज़ को आप ज़रूर से ध्यान रखिए। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। और एक ऐसे जो 6th पॉइंट है, इस वीडियो का लास्ट पॉइंट है, वो है चेन स्प्रॉकेट को चेक करना, उसे क्लीन करना। अगर वो डर्ट है उसमें तो उसे ज़रूर क्लीन करें। और गाइस सो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में ये सारे जो 6 पॉइंट्स है जो हमारे सब्सक्राइबर राजेश जी ने हमसे शेयर किया हुआ था, वो सारे पॉइंट्स मैंने क्लियर कर दिए। और उम्मीद करता हूँ अगर राजेश जी ये वीडियो देख रहे हैं तो ये सारे पॉइंट्स मैं कवर करने में
सफल रहा हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ इसका। और अगर कोई एक्सपर्ट से इस वीडियो को देख रहे हो तो अगर कुछ गलती मैंने कर दी है तो क्षमा चाहूँगा। मैं चाहता हूँ कि आप अपफ्रंटली कमेंट पे बताएं कि जो भी मुझसे गलती हुई है या कोई पॉइंट्स मैं मिस कर रहा हूँ, कोई पॉइंट्स डालना मुझे चाहिए था या फिर फ्यूचर वीडियो में उसे यूज़ करके वीडियो बनाना चाहिए, तो वो भी ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।